ध्यान से देखिए इस केक को। आज ही मैंने इस केक को बना कर दिया है और इसका वीडियो मैंने नहीं बनाया क्योंकि ये एक ऐसा केक है जिसे मैंने 3 to 4 टाइम्स रिपीट किया है। इस तरह का चॉकलेट केक कस्टमर के डिमांड में मैंने कई बार बनाया है। हालांकि मैं थोड़ा बहुत चेंजेस कर देती हूँ, बट मैंने इस पर आपको डायरेक्ट दिखा दिया, वीडियो नहीं बनाया ताकि आप सब बोर ना हो। ये वाला चॉकलेट केक जो अभी मैं दिखा रही हूँ ये भी कस्टमर का ही डिमांड का है। मैंने एक दिन में 2 चॉकलेट केक बनाए थे, एक 1 kg एक 1/2 kg। ये वही वाला केक है। अभी यहाँ पर मैंने मिल्क और डार्क चॉकलेट का यूज करके केकसिकल और चॉकलेट्स बना ली है। केक पर इस तरह से बस हमें अटैच कर देना है और एकदम फुल कर देना है। ओरियो बिस्किट भी थी केक पर तो मैंने वो भी लगा दी है और जैसा कस्टमर को चाहिए था केक बनकर है रेडी। ऐसे ही अपने बनाए हुए मैंने कई सारे केक्स रिपीट किए हैं जिसके मैंने वीडियोस भी नहीं बनाए क्योंकि मैं आप सबके साथ एक बार शेयर कर चुकी हूँ। तो आज का केक अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हर हर महादेव।